Hello everyone, welcome to Com Scholar. In this video lecture we are continuing the chapter, that is the measures of dispersion. In this video lecture we are going to study the new concept, that is called coefficient of variation. See, in the last lecture we have discussed the various types of measures of dispersion, and we have done till the standard deviation, and we have done also we covered the theoretical portion of Lorentz curve. Now, coefficient of variation. What is coefficient of variation? This is basically the relative measure of standard deviation. It's basically the relative measure. जैसे हमने standard deviation पढ़ा, that is the absolute measure and this is the relative measure. अब इन दोनों में difference क्या है? See, this concept basically developed by Carl Pearson, and we mostly use this terminology to compare between the two or more series. Means basically we need to identify which series is have more variance, or you can say more variance, that is equal to more dispersion. So how do we calculate this coefficient of variation? So CV, that is denoted for the coefficient of variation, is equal to, that is standard deviation divided by mean into 100. That means this coefficient of variation always calculated on percentage basis, right? So this is very very easy. Just you need to think, that means which series have more variance, okay? So that means this concept basically helpful to compare between the two or more series. Let's understand this with the help of an example. Question number 15. From the data given below, state which series is more consistent. See, they are saying about which series is more consistent. That means which series have less variance. So we will opt that series which series have less value. Okay. So this is a continuous series. Variable given in the form of continuous series, that is starting from 10 to 20 and till 60 to 70. Then we have two series. So let's do this question with the help of this formula, that is standard deviation divided by mean into 100. So for the coefficient of variation, we always need to calculate first, that is mean, and then standard of deviation. Question number 15. Now we have given variables frequency. Variables given, that is starting from 10 to 20 till 60 to 70. Frequency, that is 10, 18, 32, 40, 22 and 18, and the sum of all the frequencies, that is equal to 140. Now first we need to calculate, that is mean. How do we calculate mean in the case of continuous series? Formula kya lagta hai, that is equal to, in hum apply karein, that is shortcut method. So in the case of shortcut method, the formula would be a plus sigma fd divided by n into mein I. Alright, so I, a hai hamara, that is the assumed mean. Theek hai, assume karna hai, to assume kaise karenge? From the middle value of the class interval. So that would be 15, 25, 35, 45, 55 and 65. Alright, so aisa karte hain, hum 45 ko assume kar lete hain. Then the next column we have, that is D. So D kaise nikalega, that is M minus 45 divided by 10. Okay. So 15 minus 45, that is
माइनस 30 डिवाइड बाई 10 दैट इज माइनस 3, माइनस 2, माइनस 1, 0, 1, 2. नाउ वी नीड एफ डी, सो लेट्स मेक अ प्रोडक्ट ऑफ फ्रिक्वेंसी एंड दी डेविएशन. सो दैट वुड बी माइनस 30, माइनस 36, माइनस 32, 0, 22 एंड 36. The sum of all this would be minus 14. Okay, now let's put all these values in the formula. A, that is 45, we have assumed, and minus 40 divided by 140 into my 10. Okay, so this would be 45 minus 2.86, that is equal to 42.16. So the mean value would be 42.14. Now we need to calculate standard deviation. Standard deviation कैसे calculate करते हैं? In the case of in continuous series, under root of sigma f d square divided by n minus sigma f d divided by n का whole square multiply by i. देखो students ना multiply करना भूल जाते हैं i में, क्योंकि अगर i नहीं लगाओगे तो वो कौन सा केस बन जाएगा आपका? डिस्क्रीट सीरीज. ओके, नाउ वी नीड टू कैलकुलेट एफ डी स्क्वायर. एफ डी स्क्वायर, सो दैट वुड बी, इसको हम d से मल्टीप्लाई कर देते हैं, सो दैट वुड बी 90, 72, 32, 0, 22 एंड 72. सम ऑफ ऑल दिस वैल्यू वुड बी 288. So 288 divided by 140 divided by 140 minus, हमने मीन तो निकाल ही लिया है, ठीक है. सो सिग्मा एफ डी की वैल्यू क्या थी आपकी? माइनस 40 डिवाइड बाई 140 इसका स्क्वायर अंडर रूट इंटू में 10. सो दैट वुड बी 2.057 माइनस 0.082 अंडर रूट मल्टीप्लाई बाई 10. नाउ द वैल्यू वुड बी 14.05. ये क्या है? दैट इज द वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन. हमें क्या निकालना बेसिकली? दैट इज कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइड बाय मीन इनटू में 100. सो स्टैंडर्ड डेविएशन दैट इज 14.05 डिवाइडेड बाय 42.14 मल्टीप्लाई बाय 100. सो दैट वुड बी 33.34%. ओके, तो ये जो हमने बनने वाली वो भी सिर्फ ए सीरीज की निकाली, दैट इज फॉर द ए सीरीज. सो ए सीरीज की हमारी कोफिशन की वेरिएशन की वैल्यू कितनी है? दैट इज 33.34. सिमिलरली हम सीरीज बी की निकालेंगे. मैं डायरेक्टली आंसर लिख रहा हूँ, आप इसको अपने आप सॉल्व करें ना. दिस इज कोफिशन ऑफ वेरिएशन ऑफ सीरीज ए. कोफिशन ऑफ वेरिएशन ऑफ सीरीज बी that would be 37.14%. so हमसे क्वेश्चन है क्या पूछा था? विच सीरीज इज मोर कंसिस्टेंट. सो जिस सीरीज की सी वी की वैल्यू कम होगी दैट वुड बी मोर कंसिस्टेंट. सो इन दिस केस सीरीज ए इज मोर कंसिस्टेंट. Now let's do next question number 16. The coefficient of variation of wages of male workers and female workers are 55% and 70% respectively, while the standard deviation are 22% and 15.4% respectively. Calculate the overall wages of all the workers given that 80% of the workers are male. तो पहले एक बार डेटा लिख लेते हैं, हमें क्या गिवन है. क्वेश्चन नंबर 16,
हमें गिवन है सी वी गिवन है हमें मेल फीमेल का, स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है मेल फीमेल का, मेल फीमेल हमें मेल गिवन है एंड स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है, सॉरी सी वी एंड स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है, सॉरी सी वी एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, सी वी गिवन है मेल का 55 एंड 70%, 55 एंड 70% एंड द स्टैंडर्ड डेविएशन 22 एंड 15.4। ये वैल्यू गिवन है एंड वी नीड टू कैलकुलेट द ओवरऑल एवरेज वेजेस ऑफ ऑल द वर्कर्स गिवन दैट 80% ऑन द वर्कर्स आर मेल, दैट मीन्स हमें निकालना है ओवरऑल वेजेस, दैट इज कम्बाइंड मीन निकालना है हमें एंड हमें गिवन है 80% ऑफ द वर्कर्स आर मेल, नंबर टोटल नहीं पता जिसमें से 80% क्या होंगे मेल है। ओके सो हमें बेसिकली निकालना है कम्बाइंड मीन, दैट इज दिस, हमें तो ये निकालना है। सो इसके लिए हमें मीन चाहिए तो मीन निकाल लेते हैं पहले, हमें सी वी दिया हुआ है तो सी वी इज गिवन, तो सी वी का देखिए फॉर्मूला क्या होता है बेसिकली हमारा, सी वी इक्वल टू स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइड बाय मीन इन टू में 100। ठीक है सो अगर हम निकालें सी वी फॉर मेल तो हमें गिवन है 55% इक्वल टू 22 मल्टीप्लाई बाय मीन इन टू में 100। ओके सो यहाँ से मीन निकलेगा फॉर मेल दैट वुड बी 22 डिवाइड बाई 55 इंटू में 100 दैट इज इक्वल टू 40। सिमिलरली फॉर फीमेल गिवन हमें 70%, तो 70% इक्वल टू 15.4 डिवाइड बाई मीन इंटू में 100। सो मीन फॉर फीमेल वुड बी 15.4 डिवाइड बाई 70 इंटू में 100 दैट इज इक्वल टू 22। नाउ हाँ जी फॉर्मूला फॉर कंबाइंड मीन वुड बी एन वन मीन वन प्लस एन टू मीन टू डिवाइड बाई एन वन प्लस एन टू, हमें कंबाइंड मीन निकालना है। ओके तो हमें नंबर्स तो गिवन ही नहीं है तो 100 लेट कर लेते हैं हम, कि टोटल जो हम स्टूडेंट्स को कितने दैट इज 100। सो एन वन इसमें गिवन था हमें 80% जो है वर्कर्स जो मेल हैं, सो 80 मल्टीप्लाई बाय 40 प्लस 20 मल्टीप्लाई बाय 22 डिवाइडेड बाय 100। नाउ द कंबाइंड मीन वुड बी 3650 डिवाइडेड बाय 100 दैट इज इक्वल टू 36.4। दिस इज द फाइनल आंसर। Now moving to next question number 17। ये अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन आते हैं जहाँ से देखना द नंबर ऑफ एम्प्लॉइज वेजेस पर एम्प्लॉय एंड द वेरियंस ऑफ द वेज पर एम्प्लॉय फॉर टू फैक्ट्रीज आर गिवन बिलो। ओके आई थिंक आई हैव मिस्ड द
दी क्वेश्चन क्वेश्चन एक्चुअली क्या है वो वैसे मैं लिखना भूल गया। सो दी क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दो पार्ट हैं, मैं आपको इसका रिवाइज बेस सेंड कर दूँगा। तो यहाँ पर आपसे दो चीज़ पूछी है, फर्स्ट वन इज कि इन विच फैक्ट्री इज देयर ग्रेटर वेरियंस वेरिएशन इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेजेस पर एम्प्लॉई। मीन्स फैक्ट्री ए में, फैक्ट्री ए या फैक्ट्री बी में किस में जो है ग्रेटर वेरिएशन है इन द टर्म्स ऑफ वेजेस। ओके देन सेकेंड बी इज दैट इज सपोज इन फैक्ट्री बी द वेज ऑफ एन एम्प्लॉई वर रॉन्गली नोटेड एज 120 इंस्टेड ऑफ रुपीज 100, वट वुड बी द करेक्ट वेरियंस फॉर फैक्ट्री बी। सो पहले हम ए पार्ट कर लेते हैं। ए पार्ट में पूछ रहे हैं कि कौन सी फैक्ट्री में जो है वेजेस की वेरिएशन ज़्यादा है, राइट। सो हमें वेरिएशन का दैट इज हमें क्या पूछा है, सी वी निकालना है। सी वी के लिए हमें क्या चाहिए, स्टैंडर्ड डेविएशन एंड दी मीन। हमें वेरियंस गिवन है, स्क्वायर रूट कर देंगे स्टैंडर्ड डेविएशन रहेगा, मीन गिवन है हमें दोनों का, तो हम सी वी निकाल लेते हैं इजीली से। क्वेश्चन नंबर 17। सो हमें करना है दैट इज हम सी वी निकाल लेते हैं फैक्ट्री ए एंड फॉर फैक्ट्री बी सी वी दैट इज सी वी हम कैसे निकालते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाई स्टैंडर्ड डेविएशन के फैक्ट्री ए का 9 है तो वो 3 हो जाएगा, फैक्ट्री बी का 4 हो जाएगा। सो 3 डिवाइडेड बाय 120 मीन गिवन है 120 डिवाइड बाय 100 मल्टीप्लाई 100 सो दैट वुड बी 2.5% एंड इन द केस ऑफ फैक्ट्री बी सी वी वुड बी 16 गिवन है तो 4 डिवाइडेड बाय 85 इंटू 100 सो दैट वुड बी 4.71%। सो विच मीन्स फैक्ट्री बी हैज ग्रेटर वेरिएशन इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेजेस पर एम्प्लॉय। ओके तो यहाँ पर फैक्ट्री बी हो जाएगा आंसर आपका। दिस इज पार्ट ए, नाउ कम टू पार्ट बी। पार्ट बी में फिर से रिपीट करूँ, क्या पूछा आपसे, पूछा है कि सपोज इन फैक्ट्री बी द वेजेस ऑफ एन एम्प्लॉय वर रॉन्गली नोटेड एज रुपीज 120 इंस्टेड ऑफ 100 सो वट वुड बी दी करेक्ट वेरियंस फॉर फैक्ट्री बी। हम देखो जो वेजेस हैं वो रॉन्गली जो है नोट कर लिए, कैन नोट के 120 बट करेक्ट वैल्यू दैट इज 100। अब देखो वेजेस यानी कि अमाउंट में ही मिस्टेक कर दी, सो इस पर क्या कहाँ पर इफेक्ट आया आपका, आपका इफेक्ट मीन पे भी आएगा एंड स्टैंडर्ड डेविएशन भी आएगा। सो दैट मीन्स इन दिस केस वी नीड टू कैलकुलेट द करेक्ट मीन एज वेल एज द करेक्ट स्टैंडर्ड डेविएशन। ओके सो देखिए कैसे करेंगे इसमें, तो देखिए पहले हम करेक्ट मीन निकाल लेते हैं। मीन का देखिए सिंपल फॉर्मूला क्या होता है, दैट इज सिग्मा ऑफ एक्स डिवाइड बाय एन, ठीक है। एंड हमें नंबर ऑफ एम्प्लॉयज गिवन है फैक्ट्री बी में दैट इज 100 सो एंड दी करेक्ट मीन सॉरी इनकरेक्ट मीन कितना गिवन है आपको, दैट इज 85 गिवन है। 85 इक्वल टू सिग्मा एन मल्टीप्लाई बाई 100 सॉरी सिग्मा एक्स। सो ये आपका इनकरेक्ट है, आपका इनकरेक्ट समेशन ऑफ एक्स दैट इज 8500। करेक्ट कैसे निकालेंगे, करेक्ट सिग्मा एक्स 8500 कैसे करेंगे, जो इनकरेक्ट वैल्यू माइनस कर देंगे करेक्ट वैल्यू को ऐड बैक कर देंगे सो दैट वुड बी 8418। ओके अब वेरियंस भी निकाल लेते हैं इसी तरीके से। यस ने डिवीजन कैसे भी कर लो वेरियंस में निकालते हैं ताकि हम इजी कैलकुलेशन हो। सो वेरियंस में क्या होगा, देखिए अंडर रूट हट जाएगा, सो चाहिए स्मॉल एक्स है सॉरी डिवाइड बाय एन ये सॉरी स्क्वायर
माइनस सिग्मा एक्स डिवाइड बाई एन, ये बन जाएगा अपना। इसको हम इस तरीके से ले सकते हैं, माइनस मीन का स्क्वायर तो यहाँ पर देखिए मीन स्टैंडर्ड डेविएशन लेते हैं आपको 16 दिया था, तो 16 इक्वल टू सिग्मा एक्स स्क्वायर डिवाइड बाय 100 माइनस 85 का होल स्क्वायर, सो 1600 इक्वल टू सिग्मा एक्स स्क्वायर माइनस 7,22,500, सो इनकरेक्ट सिग्मा एक्स स्क्वायर वुड बी 7,24,100, दिस इज इनकरेक्ट वैल्यू। करेक्ट कैसे करेंगे, स्क्वायर में है सो ऐड माइनस करेंगे 120 का स्क्वायर, ऐड करेंगे 100 का स्क्वायर, ओके सो दैट वुड बी 7,24,100 माइनस 14,400 माइनस 10,000 सॉरी प्लस 10,000 सो दैट इज इक्वल टू 7,19,700, दैट्स इट। अब हमें करने वाले हैं करेक्ट वेरिएंस निकाल लेते हैं, सो करेक्ट वेरिएंस हमें चाहिए करेक्ट दिस वैल्यू दैट इज 7,19,700 डिवाइडेड बाय एन माइनस, हमें चाहिए करेक्ट मीन भी चाहिए ना, तो हम करेक्ट मीन भी निकाल लेते हैं, करेक्ट मीन दैट इज इक्वल टू 84.8 माइनस 84.8 का स्क्वायर, सो दैट वुड बी 5.96। दिस इज द वे ऑफ कैलकुलेटिंग कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, द फर्स्ट ऑफ टू सब ग्रुप्स हैज 100 आइटम्स विद मीन 15 एंड स्टैंडर्ड डेविएशन 3, इफ द होल ग्रुप हैज 250 आइटम्स विद मीन 15.6 एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, ये अंडर रूट में गिवन आपको 13.44, फाइंड द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द सेकंड ग्रुप। अच्छा हमसे देखिए यहाँ पर कंबाइंड की बात कर रहे हैं, कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर कंबाइंड मीन भी लगेगा, कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन भी लगेगा। देखिए लिखा है द फर्स्ट ऑफ टू ग्रुप, यानी कि फर्स्ट टू ग्रुप के 100 आइटम्स हैं एंड फर्स्ट ग्रुप का स्टैंडर्ड डेविएशन आपको 3 गिवन है एंड फर्स्ट ग्रुप का मीन गिवन आपको 15 और फिर होल ग्रुप का नंबर गिवन आपको 250, तो सेकेंड कितना बनेगा आपका 150, फिर होल ग्रुप का दैट मीन्स कंबाइंड मीन गिवन आपको 15.6 एंड कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन आपको अंडर रूट में 13.44, हमें निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द सेकेंड ग्रुप। इजी है, देखिए क्वेश्चन नंबर 18 है, तो देखिए हमें पहले लिखे थे हमें क्या क्या गिवन है, द फर्स्ट ऑफ टू ग्रुप लिखा हुआ था, तो हमें एन वन गिवन है 100, मीन वन गिवन है 15, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ फर्स्ट दैट इज 3, सो एन वन 100 मीन वन 15 स्टैंडर्ड डेविएशन 1 3, टोटल दिया हुआ है दैट इज इक्वल टू 250, कंबाइंड मीन गिवन है आपको 15.6 एंड कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन 13.44, कंबाइंड मीन गिवन है आपको 15.6 एंड कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन अंडर रूट में गिवन आपको 13.44।
यहाँ पर देखिए N2 तो आ जाएगा आपका 150। ओके अभी और वैल्यू रखते हैं कमांड स्टैंड डेविएशन में N1 100, N1 मीन 1 दैट इज 15 प्लस N2 मीन 2, मीन 2 हमें गिवन नहीं है, मल्टीप्लाई बाय अच्छा स्टैंडर्ड कंबाइंड स्टैंडर्ड गिवन है ही, तो उसको लेके देते हैं 15.6 ये डिवाइड बाई कितना जाएगा 215, तो यहाँ से हमारा मीन 2 इजीली निकल आएगा, सो दैट वुड बी 3900 इक्वल टू 1500 प्लस 150 मीन 2, सो मीन 2 बी 2400 डिवाइडेड बाय 150 दैट इज इक्वल टू 16, तो मीन 2 आपका 16। अब हमें निकालना है कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन, पहले फॉर्मूला लिख देते हैं एक बार कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला बता कर देते हैं N1 स्क्वायर प्लस N2 स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सेकेंड ग्रुप देन N1 D1 का स्क्वायर N2 D2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय N1 प्लस N2। अच्छा तो फिर अंडर रूट में था, चलिए हम इसको वेरिएंस निकाल लेते हैं, ठीक है। अच्छा D1 कैसे निकालते हैं, मीन 1 माइनस कम्बाइंड मीन कितना की मैंने आपको 15 माइनस 15.6 ये मोड में आएगा, सो दैट वुड बी 0.6 D2 मीन 2 माइनस कम्बाइंड मीन दैट इज इक्वल टू 16 माइनस 15.6 अंडर मोड दैट इज इक्वल टू 0.4। सो वेरियंस के यहाँ पर देखिए हमें अंडर रूट गिवन था, सो 13.44 इक्वल टू N1 कितना है दैट इज 100, फर्स्ट स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन आपको 3 का स्क्वायर हो जाएगा प्लस N2 250 स्टैंडर्ड डेविएशन सेकेंड, अच्छा वो तो निकालना ही है हमें, सॉरी N2 है ना N2 50 है, प्लस 100.6 का स्क्वायर प्लस 150.4 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 215, सो 13.44 इक्वल टू 900 प्लस 150 प्लस 36 प्लस 24 डिवाइडेड बाय 250 150 सो हाँ फंस लीजिए स्टैंडर्ड डेविएशन और सेकंड कितना है दैट इज वेरियंस, सो स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है दैट इज इक्वल टू 4, सो स्टैंडर्ड डेविएशन और सेकंड ग्रुप वुड बी 4। इसी तरह कुछ नहीं है, बहुत ध्यान से करना है आपको, यस नाउ क्वेश्चन नंबर 19 मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द फॉलोइंग कंटिन्यूस सीरीज आर 31 एंड 15.1, मीन गिवन आपको 31 एंड द स्टैंडर्ड डेविएशन इज दैट इज 15.9, द डिस्ट्रीब्यूशन आफ्टर टेकिंग स्टेप डेविएशन इज एज फॉलोज, डी गिवन आपको डी एंड एफ, हमें निकालना है दैट इज एक्चुअल क्लास इंटरवल, अच्छा हमें रिवर्स मेथड को लगाना पड़ेगा, देखिए हमें क्या था अब तक हमें कंटिन्यूस सीरीज गिवन होती थी एंड विद द हेल्प ऑफ द शॉर्टकट मेथड हम जो है स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते थे, बट इन दिस केस मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन आपको गिवन है, ठीक है आपको डेविएशन निकाल के दे दिया,
Now we need to actually determine the actual क्लास इंटरवल. ओके सो देखिए कैसे करेंगे इसको. क्वेश्चन नंबर 19. आपको क्या गिवन है देखिए, तो गिवन आपको डी एंड एफ. डी कैसे गिवन है आपको, माइनस 3, माइनस 2, माइनस 1, 0, 1, 2, 3. फिफ्टीन से गिवन आपको 10, 15, 25, 25, 10, 10 एंड 5. ठीक है, देखिए अगर हम स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं इन दी केस ऑफ कंटिन्यूस सीरीज, तो हम कैसे निकालते हैं, अंडर रूट ऑफ सिग्मा एफ डी स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन माइनस सिग्मा एफ डी डिवाइडेड बाय एन स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय आई. यही करते हैं हम लोग. तो हमें एफ डी निकालना है, देन एफ डी स्क्वायर निकालना है. सो एफ डी सो दैट वुड बी माइनस 30, माइनस 30, माइनस 25, 0, 10, 20, 50. टोटल वुड बी माइनस 40. देन एफ डी स्क्वायर product of this and this 90, 60, 25, 0, 10, 40, 45. Total would be 270. So 270 divided by तो करना है 100 माइनस 15.9 given on it. So 15 so 7 for looking up 2.7 minus 0.16 into I 15.9. So 15.9 equal to 1.59 into my I. So इस केस में I का रे that is equal to 10. अब हमें चाहिए हमें क्लास इंटरवल चाहिए इसके लिए. एंड हमें ये नहीं पता कि वैल्यू जो है ए, अगर हम मीन देखें, अगर हम मीन कैसे मान लीजिए, मीन इक्वल टू ए प्लस सिग्मा एफ डी डिवाइड बाय एन इंटू में आई. ठीक है, सो मीन ये बना दैट इज आपको 31 इक्वल टू ए प्लस सिग्मा एफ डी हमें निकाला भी माइनस 40 डिवाइड बाय 100 इंटू में 10. सो 31 इक्वल टू ए माइनस इक्वल टू 31 इक्वल टू ए इक्वल टू 30. ए आपका 35 आ गया. तो ए आपका अगर 35 है, लेकिन डी कैसे निकाल देते हैं, डी हम कैसे निकाल देते हैं, मिड वैल्यू ए डिवाइड बाय 10. ठीक है, एंड अगर हम ये माइनस 3 आया, तो माइनस 3 कैसे आया था, मिड वैल्यू हमें पता नहीं क्या है, एंड ए की वैल्यू भी निकालने की 35 डिवाइड बाय 10. सो दैट इज इक्वल टू माइनस 30 इक्वल टू एम माइनस 35. तो एम
इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, दैट इज़ इक्वल टू 5, ठीक है। तो यहाँ से 5 स्टार्ट हो गया मिड वैल्यू, तो 5, 10, 5 है ना, तो 5 यानी कि 0 टू 10 के बीच में लग जाएगा, एंड आई की वैल्यू 10 है, 10, 20, 20, 30, 30 टू 40, 40 टू 50, 50 टू 60, एंड 60 टू 70। आपके पास में तो है अच्छे। नाउ मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, फाइंड द मिसिंग इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द फॉलोइंग। नंबर गिवन है आपको, स्टैंडर्ड डिवीजन गिवन है आपको, मीन गिवन है एंड कंबाइंड गिवन है, कंबाइंड स्टैंडर्ड डिवीजन कंबाइंड मीन एंड विन टू फाइंड आउट दीज क्वेश्चन मार्क। सो देखिए इजी है, तो मीन एंड तो निकला आपके यहाँ से 200 में से लेस 150-160 आपका दिया आ गया, कंबाइंड जस्ट मिनट आई थिंक सॉरी दिस इज 7.745 7.747 हो गया, ये कॉमन है यहाँ पर पॉइंट है। ओके सो यहाँ से आप ये वैल्यू निकालना ना, सो दिस क्वेश्चन इज होमवर्क फॉर यू। नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 21, प्राइसेस ऑफ ए पर्टिकुलर कमोडिटी इन द 5 इयर्स इन 2 सिटीज आर गिवन बिलो एंड फ्रॉम द फॉलोइंग अबव टेबल द विच सिटी हैड मोर स्टेबल प्राइस। सो दैट मीन्स इन दिस केस वी नीड टू कैलकुलेट कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। ओके सो दिस क्वेश्चन इज अगेन होमवर्क फॉर यू। मूविंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, एंड ऑर्गेनाइजेशन हैज 2 यूनिट्स ए एंड बी, एन एनालिसिस ऑफ वीकली वेज इज पेड टू वर्कर्स गिव द फॉलोइंग रिजल्ट्स। नंबर ऑफ वेज अर्न यूनिट ए यूनिट बी गिवन आपको, एवरेज वेज, सिमिलरली वही सेम क्वेश्चन जो कि मैंने ऊपर किया था। सो दिस क्वेश्चन इज अगेन होमवर्क। मूविंग टू लास्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 23 का ए पार्ट गिवन हमें, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ऑफ 2 सिटीज 60% एंड 80%, देयर स्टैंडर्ड डेविएशंस आर 20, 24 एंड 20, फाइंड व्हाट आर देयर अरिथमेटिक मीन। इजी है देखो, 23 का ए पार्ट। ए पार्ट कर रहे हैं हमें गिवन है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ऑफ 2 सिटीज 60% एंड 70-80%, दोनों के स्टैंडर्ड डेविएशन है, हमें बस मीन निकालना है। सो सी वी निकालेंगे हम, सी वी इक्वल टू स्टैंडर्ड डेविएशन मीन इनटू 100, ये गिवन आपको 60% फर्स्ट का, सो 24 डिवाइड बाय मीन इनटू 100, सो मीन वुड बी आपका जगह दैट इज इक्वल टू 40, ठीक है। सेकेंड पर भी निकाल लेते हैं, सो टी इक्वल टू 20 डिवाइड बाई मीन इंटू 100, सो मीन वुड बी 25, दैट्स इट। बी में क्या पूछा है, इफ द क्वार्टल डिवीजन, क्वार्टल डिवीजन कैसे करते हैं, Q3 माइनस Q1 डिवाइड बाई 2, इंटर क्वार्टर डिवीजन डिवाइड बाई 2 नहीं करते, कितना गिवन है 16, बट वुड बी द मोस्ट लाइकली वैल्यू ऑफ द वेरियंस ऑफ दैट ग्रुप। आपको याद होगा हमने रिलेशनशिप पढ़ा था, तो उसी के अकॉर्डिंग करना है। देखिए क्यू डी सी का होता है आपका, क्यू डी सी कैसे निकालते, देखिए क्यू डी दैट इज 2/3 डिवाइड मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड डेविएशन आर बी, क्यू डी इक्वल टू 2/3 मल्टीप्लाई बाय दिस, ये आपको 16 गिवन ही है, 2/3 स्टैंडर्ड डेविएशन, सो स्टैंडर्ड डेविएशन इक्वल टू 60 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइड बाय 2, दैट इज इक्वल टू 24, दैट्स इट। अच्छा सॉरी, हमसे वेरियंस पूछा है, सो दैट मीन स्क्वायर ऑफ दिस दैट इज इक्वल टू 576। इफ द फर्स्ट क्वार्टल दैट इज Q1 इज इक्वल टू 142 एंड द सेमी इंटर क्वार्टल रेंज
is 18. Find the median. Assume the distribution to be symmetrical. Symmetrical means the mean mode median are equal. ठीक है, so symmetrical distribution में देखिए मैंने फिर ज़्यादा देखिए जब भी symmetrical distribution होता है तब तो मैं ज़्यादा कि जो difference होता है आपका, जैसे देखिए ये है आपका Q3 एंड Q1 एंड ये क्या आपका मीडियन. सो इसमें डिफरेंस और इसमें डिफरेंस दे आर इक्वी डिस्टेंस, डिस्टेंस सेम होता है. ठीक है, सो इन दिस केस में हम देखिए किस तरह करेंगे, Q3 माइनस मीडियन इक्वल टू मीडियन माइनस Q1. ओके, सो मीडियन वुड बी Q3 प्लस Q1 डिवाइड बाई 2. कितना कितना गिवन है आपको, हमें गिवन है Q1 142, बट Q3 हमें निकालना पड़ेगा. Q3 कैसे निकालेंगे हम, फाइनल डिवीजन का एक और फॉर्मूला था हमारे पास, Q3 डिवाइड बाई Q1 डिवाइड बाई 2. क्वार्टाइल डाइवेशन गिवन आपको 18 इक्वल टू Q3 माइनस 142 डिवाइड बाई 2. 36 इक्वल टू Q3 माइनस 142. सो Q3 इक्वल टू ऐड कर देंगे दैट इज इक्वल टू 178. सो 178 प्लस 142 डिवाइड बाई 2 दैट इज इक्वल टू 116. सो स्टूडेंट with this we have finished another chapter of business statistics, that is measures of dispersion. Okay, so in the first unit we have 3 chapter and we have covered first 2 chapter. I hope you have understood very well.